हेलो माय स्माइल व्यूअर्स। अगर हमें साइनस की प्रॉब्लम है, जल्दी जल्दी जुकाम और छींकें आने लगे, तो उसके लिए एक बहुत ही आसान सी प्रैक्टिस अगर हमने डेली करी तो हमें जरूर आराम पहुंचेगा। उसके लिए बस आप लोग क्या करिए, अपने हाथ में कोई भी ऑयल या क्रीम लगा लीजिए। उसके बाद में अपने हाथ से अपनी आंख के नीचे वाले हिस्से में इस तरीके से मसाज करें। तो जो भी कफ आपके इस हिस्से में जमा हो रहा होगा, वो सब क्लियर होना शुरू हो जाएगा। ऐसे 5 से लेके 10 बार, लेफ्ट साइड और राइट। आपको इससे आपकी जो साइनस ग्लैंड्स है, जो जिससे आपको जुकाम हो रहा है, जकड़न हो रहा है, सर में भारीपन हो रहा है, उस सब में आपको आराम मिलेगा अगर आपने इस हिस्से पर इस तरीके से मसाज करा